हेलो गाइस, वेलकम बैक टू मॉडिक्स कंप्यूटर्स। मेरा नाम है सार्थक। इस वीडियो में गाइस हम लोग देखेंगे एक पूरे 1 लाख रुपीस का पीसी बिल्ड और सभी चीज के बारे में बात करेंगे। सो गाइस वीडियो एंड तो देखते रहना। सबसे पहले गाइस आपको बताते हैं कि पीसी बिल्ड को ऑर्डर करा है अनस जी ने, जो कि है भाई केरला से। वहां पर गाइस हम लोग इस पीसी को शिप करेंगे। बाकी ऑल ओवर इंडिया हम लोग डिलीवर करते हैं। आप कहीं पर भी रहते हैं, आपके घर पर आपका पीसी पहुंच जाएगा। स्क्रीन पर आपको हमारे कॉन्टैक्ट नंबर देखने को मिल जाएंगे। कॉल व्हाट्सएप के थ्रू आप हमको रीच आउट कर सकते हो एंड हमारी सेल्स टीम आपको अच्छी तरीके से गाइड कर देगी आपके बजट, आपके रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से कौन सा पीसी बिल्ड आपको कराना चाहिए। इसके अलावा गाइस हमारी वेबसाइट है modexcomputers.com। वहां पर जो कस्टम पीसी करके आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहां पर जाकर के आप अपने हिसाब से पार्ट को सिलेक्ट करके डायरेक्टली वेबसाइट से भी ऑर्डर प्लेस आप लोग कर सकते हैं। वेबसाइट का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, जाके आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस हमारा ऑफलाइन स्टोर भी है यार, नेहरू प्लेस के अंदर है, दिल्ली के अंदर, और एक है हमारा लखनऊ के अंदर। तो अगर आप दिल्ली से हैं, लखनऊ से हैं, आप दोनों ही लोकेशंस पर जा करके अपने पीसी बिल्ड करवा सकते हैं। एड्रेस, गूगल लोकेशन लिंक, सारी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर देखने को मिल जाएगी। अब चलिए भाई बात करते हैं कि क्या क्या कंपोनेंट्स यहां पर इस पीसी बिल्ड में हमने यूज करे हैं। सबसे पहले बात करते हैं इस प्रोसेसर के बारे में। प्रोसेसर यार हमने यहां पर यूज करा है इंटेल की तरफ से कोर अल्ट्रा 5 225F प्रोसेसर। अच्छा, ये जो प्रोसेसर है भाई, इसमें हमें टोटल 10 कोर एंड 10 थ्रेड्स देखने को मिल जाते हैं, जिसमें से कि भाई 6 परफॉर्मेंस कोर, 4 एफिशिएंसी कोर्स हमें इस सीपीयू के साथ में यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। ओवरऑल काफी बढ़िया सीपीयू है। और मैं तो भाई काफी टाइम से कह ही रहा हूँ लोगों को कि क्यों भाई वो 12वीं 13वीं 14वीं जनरेशन आप बाय कर रहे हो। अभी भाई अल्ट्रा सीरीज आ चुकी है यार, अल्ट्रा सीरीज के साथ में जाओ। बेनिफिट आपको ये मिलता है, एक तो भाई लेटेस्ट प्लेटफॉर्म पर आप आ जाते हैं। सेकेंड चीज आपको यहाँ पर ये फायदा मिलता है कि भाई जो अल्ट्रा सीरीज है काफी ज्यादा पावर एफिशिएंट चलती है, तो मच मोर स्टेबिलिटी, मच लेस पावर ये ड्रॉ करते हैं। तो बहुत अच्छे सीपीयूज है भाई। मतलब इंटेल ने जो ये अल्ट्रा सीरीज निकाली है एक्चुअली में काफ़ी बढ़िया। डेफिनेटली इनको कंसिडर करिए ओवर दोस ओल्डर जनरेशन 12th 13th एंड 14th जनरेशन। बाकी खैर इस सीपीयू के साथ में जो मदरबोर्ड गाइस हमने यहाँ पर पेयर करा है, ये आ जाता गाइस हमारा MSI की तरफ से यार, उनका Pro B860MB वाईफाई मदरबोर्ड। काफ़ी बढ़िया मदरबोर्ड है यार, यहाँ पर बजट में आ जाता है एंड अल्ट्रा 5 225F के हिसाब से जो है काफ़ी बढ़िया मदरबोर्ड है। आराम से यहाँ पर ये इसको हैंडल कर लेता है। प्लस 2 ही रैम स्लॉट्स देखने को मिलते हैं क्योंकि भाई बजट में आता है थोड़ा सा, बट हाँ स्टिल वाईफाई एंड ब्लूटूथ की फंक्शनलिटी मिल जाती है, तो वो चीज काफी बढ़िया है। बाकी बात करते हैं इस एयर कूलर के बारे में। स्टॉक कूलर तो आपको पता ही है इंटेल का, तो मैंने हमेशा मना करा है कि भाई वो तो कभी नहीं लगाना, ठीक है। AMD का तो एक बार को आप फिर भी कंसिडर कर सकते हैं, लगा सकते हैं, बट भाई इंटेल का नहीं, ठीक है। तो हमने भाई यहाँ पर जो एयर कूलर यूज करा, ये आता है भाई एंटेक की तरफ से उनका A30 नियो एयर कूलर। काफी बढ़िया एयर कूलर है, बजट में आ जाता है। और पीसी भाई हमारा चला गया स्लीप मोड में, इस पर क्लिक करेंगे पीसी हमारा वापस जग जाएगा, देखो जग गया, ठीक है। बाकी A30 नियो जो ये एयर कूलर है, इसका हमने यहाँ पर यूज करा अल्ट्रा 5 225F को, तो आराम से यहाँ पर हैंडल कर लेता है। प्लस भाई ARGB फैन मिल जाता है, तो देख सकते हो भाई कैबिनेट के साथ में एकदम सिंक होकर के चल रही है इसकी RGB, तो काफी बढ़िया लग रहा है ओवरऑल। बाकी बात करते हैं यहाँ पर हमारी रैम के बारे में। सो रैम हमने भाई यहाँ पर सिंगल स्टिक का यूज करा, जो कि आती है भाई हमारी क्रूशियल की तरफ से। भाई उनकी क्रूशियल प्रो OC 16 GB की सिंगल स्टिक है, 6000 मेगाहर्ट्ज के साथ में आती है यहाँ पर, और परफेक्ट रहेगी यार इस पीसी बिल्ड के हिसाब से। 16 GB की सिंगल स्टिक, बाद में एक और रैम स्लॉट तो भाई मिलता ही है, तो बाद में अगर वो अपग्रेड करना चाहते हैं तो इन फ्यूचर यहाँ पर एक और स्टिक लगा के 32 GB यहाँ पर कर सकते हैं। बात करते हैं गाइज यहाँ पर ग्राफिक्स कार्ड के बारे में। सो ग्राफिक्स कार्ड गाइज हमने यहाँ पर यूज करा है PNY की तरफ से भाई उनका RTX 5060 एंड दिस इज डुअल फैन वाला वेरिएंट। इसमें सिंगल फैन, डुअल फैन, 2 वेरिएंट्स आते हैं। दिस इज डुअल फैन वाला वेरिएंट 8 GB VRAM के साथ में यहाँ पर आता है। देख सकते हो यार काफी बढ़िया अच्छी खासी थिक हीट सिंक, फुल साइज आपको बैक प्लेट यहाँ पर देखने को मिल जाती है। और PNY जो ब्रांड है, ये देखो अभी फिलहाल थोड़ा नया नया इंडिया के अंदर आना स्टार्ट हुआ है, बट एक रिलायबल इंपोर्टर जो इसको लेकर के आए हैं, सो आपको जो है वारंटी रिलेटेड कोई इशूज़ नहीं आएंगे। यहाँ पर आपको आफ्टर सेल सपोर्ट काफ़ी अच्छा मिल जाएगा PNY के साइड से, तो उसमें कोई इशू नहीं है। तो आप आराम से भाई बेझिझक होकर इनको बाय कर सकते हैं। आना स्टार्ट हुए हैं और अब भाई मिलते रहेंगे आपको रेगुलरली इसके ग्राफिक्स कार्ड, तो आप डेफिनेटली मॉडिक्स कंप्यूटर्स के थ्रू भी जा करके PNY के जो ग्राफिक्स कार्ड्स हैं उनको बाय कर पाएंगे। इसका हमने जो है फिलहाल यहाँ पर 5060 का यूज करा है। बाकी अल्ट्रा 5 225F के साथ में जैसे कि हमने इसको पेयर करा है, सो चाहे गेमिंग हो, स्ट्रीमिंग हो, एडिटिंग हो, तीनों काम में परफॉर्मेंस काफी बढ़िया मिलेगी। 2K में गेमिंग करनी हो, 5060 हमको आराम से यहाँ पर करा देगा। बाकी बात करते गए यहाँ पर हमारी स्टोरेज के बारे में। स्टोरेज में यार हमने यहाँ पर यूज करी क्रूशियल की तरफ से उनकी P310 एंड दिस इज 500 GB की M.2 NVMe Gen 4 SSD। इसके अंदर विंडोज लिंक भी अच्छी का स्टोरेज हमें देखने को मिल जाएगी। वैसे बहुत ज़्यादा तो फिर भी नहीं मिलती है, मतलब 3-4 एप्लीकेशन या फिर 3-4 गेम ही इंस्टॉल हो पाएंगे। बाकी
ऑप्शन तो है ये, बाद में अगर उनको और अपग्रेड करके यहाँ पर कुछ करना हो तो आराम से यहाँ पर कर लेंगे। बाकी बात करते गाइस यहाँ पर हमारी पावर सप्लाई के बारे में। सो पावर सप्लाई हमने यहाँ पर यूज करी डीपकूल की तरफ से इनकी PL650D पावर सप्लाई 80+ ब्रोंज सर्टिफिकेशन के साथ में यहाँ पर आती है एंड परफेक्ट रहेगी गाइस इस पीसी बिल्ड के हिसाब से। एट लास्ट गाइस बात करते हैं यहाँ पर हमारी कैबिनेट के बारे में। सो कैबिनेट गाइस हमने यहाँ पर यूज करी टैग गेमर्स की तरफ से भाई उनकी ईवा कैबिनेट, और काफी छोटी कॉम्पैक्ट साइज की कैबिनेट रहती है। देख सकते हो फ्रंट में हमें 2 फैंस मिल जाते हैं 120 mm के, एक रियर में मिल जाता है। काफी छोटू सी कैबिनेट रहती है, तो अगर आपकी डेस्क पे इतनी स्पेस नहीं है, आपका घर थोड़ा छोटा है या रूम इतना छोटा है कि आप बड़ी बड़ी चीजें रखना नहीं चाहते हैं, और M8X मदरबोर्ड आराम से आता है इसके अंदर, देख सकते हो फिर भी है ना अच्छा लुक आ रहा है ओवरऑल यहाँ पर पीसी से। तो अगर आप छोटू साइज में एक पीसी बनाना चाहते हैं तो आप डेफिनेटली इस कैबिनेट को भाई यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। बस तो गाइस यही था यार हमारा पूरा पीसी बिल्ड। आपको कैसा लगा नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। बाकी गाइस वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को कर लेना भाई सब्सक्राइब। मिलेंगे अन्य वीडियो के अंदर एक और नए कमाल के पीसी बिल्ड के साथ में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।